बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रेंड्स, अगर आपको छींकों वाली एलर्जी है और रोज़ाना की बुनियाद पे एक गोली जो है एंटी एलर्जी वो इस्तेमाल करते हैं और आप ठीक रहते हैं, तो आपको होम्योपैथिक इलाज की ज़रूरत है, जिसके ज़रिए से आपको इंशाअल्लाह मुकम्मल तौर पर इस रोज़ाना की दवा से निजात मिल जाएगी और आप मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाएंगे। एक एलर्जिक रेनाइटिस का केस जो है वो आपके साथ शेयर करता हूँ कि किस तरह अल्लाह ताला ने इस मरीज़ को इस तकलीफ़ देह बीमारी से मुकम्मल तौर पर निजात दी है। ये केस मेरे पास 2023 में आया था और पेशेंट जो है उसकी तकलीफ़ ये है कि उसे छींकों के दौरे पड़ते हैं, ख़ास तौर पर सुबह के वक्त और शाम के वक्त, और सर्दी की वजह से हाथ मुंह धोने से या डस्ट वगैरह में जाने से इसकी हालत जो है इतनी ख़राब हो जाती है कि ये बेचारा मजबूर हो जाता है सब काम धंधा जो है वो छोड़ने पर। इसके साथ साथ इसे गले में ख़राश होती है, आँखों में ख़राश होती है और बड़ी बुरी हालत हो जाती है। तो कुछ रूब्रिक्स की बुनियाद पे मैंने 2 रेमेडीज़ जो हैं इसके ऊपर आजमाई हैं। 1 मंथ के अंदर अंदर इसको काफ़ी सारा रिलीफ जो है वो मिल गया था, लेकिन मुकम्मल तौर पर इसकी जान जो है वो छूट नहीं रही थी, ये बीमारी जा नहीं रही थी। यानी कह रहा था कि फिर भी अटैक जो हैं वो मुझे आ रहे हैं, लेकिन मुकम्मल इससे जान नहीं छूट रही अभी भी। तो पेशेंट जब तीसरी बार आता है, कहता है डॉक्टर साहब मुझे आराम तो है, लेकिन ये आराम तब मैं इसको आराम समझूंगा ना कि ये आगे मुझे मुस्तकबिल में ना आए। तो उस वक्त की उसकी जो स्टेट है उसको लेकर और चंद एक जो जनरलाइज्ड आइडिया है उसको लेकर मैंने इसको एक रेमेडी दी है और अल्हम्दुलिल्लाह 2 साल हो गए हैं इस बंदे को अब किसी किस्म की कोई एंटी एलर्जी जो है उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती और ना ही इसे छींकों वाला मसला है, और वो बड़ा खुश है कि अल्लाह ताला ने इस तकलीफ़ से मेरी जान छुड़ाई है। इस केस की अगर मैं एनालिसिस की बात करूं तो शुरू में जो मैंने दवाएं इसको दी थी वो मैंने इसकी फ़िज़िकल पे दी थी कि इसका जो नाक वगैरह है या आँखों की एलर्जी है या ख़ारिश है वो कब बढ़ती है कब कम होती है, इस तरह करके दी थी। लेकिन जो आखिरी दवा जिससे इसको मुकम्मल तौर पर आराम आ गया तो वो जो है वो इसकी एक जर्नलाइज्ड पिक्चर जो है उसके ऊपर मैंने दी है। अब उस पिक्चर को हम शेयर करते हैं, देखते हैं कि ये किस तरह की एनालिसिस थी और किस तरह की रेमेडी जो है वो निकली है जिसकी वजह से ये बंदा जो है ठीक हुआ है। पेशेंट जब तीसरी बार आता है तो वो कहता है कि डॉक्टर साहब आराम तो है, लेकिन मैं इस आराम को तब आराम कहूँगा कि जब मुस्तकबिल में मुझे इस दवा की या एलोपैथी की या एलर्जी वाली जो गोली है इसकी ज़रूरत ना पड़े। ये इसका जो थीम है ना, ये इसका जो वर्जन है, इसका मतलब है कि इसकी रीज़न जो है उसकी पावर इंक्रीज़्ड है, ऑब्जेक्टिव रीज़नेबल या रीज़न इंक्रीज़्ड पावर ऑफ। तो ये रूब्रिक जो है इसका माइंड का एक रूब्रिक है जो यहाँ पे लिया जा सकता है। अब इस पेशेंट की एक जर्नल पिक्चर देखते हैं तो सारी जो रूब्रिक्स हैं वो मैंने इसके जनरलाइज्ड आइडिया से ली हैं कि जनरलिटीज़ में जाके एलर्जिक कॉन्स्टिट्यूशन कि इस बंदे का जो मिजाज है वो एक एलर्जिक किस्म का मिजाज है। दूसरी रूब्रिक ली है जनरलिटीज़ मॉर्निंग एंड इवनिंग एग्रावेट कि उसे सुबह के वक्त और शाम के वक्त जो तकलीफ़ है ये होती है। तीसरा रूब्रिक है जनरलिटीज़ में बाथिंग एग्रावेट और चौथा रूब्रिक है जनरलिटीज़ में डस्ट एग्रावेट कि मुंह धोने से, ख़ास तौर पे जब वो कहता है कि वज़ू के लिए मैं मुंह धोता हूँ, जब भी पहली दफ़ा सुबह उठने के वक्त जो वज़ू करता हूँ या पानी पड़ता है चेहरे पे, हाथों पे, नाक पे, तो उस वक्त छींकें जो है वो शुरू हो जाती हैं। और फिर शाम में भी ऐसा ही है कि शाम के वक्त भी एक जो है ना एक दौरा लगता है छींकों का कि मुझे काफ़ी सारा टाइम जो है वो सताती हैं। एक और रूब्रिक है डस्ट एग्रावेट कि दिन के औकात में जब कभी धूल मिट्टी इस तरह की चीज़ें उड़ती हैं ना फिर भी मुझे ये दौरे जो हैं वो शुरू हो जाते हैं। खाने पीने में इसकी भूख वगैरह सब कुछ ठीक है, लेकिन खाने पीने में जो इसकी चीज़ें पसंदीदा हैं वो है इसे मीठा पसंद है और गोश्त जो है ये अच्छा लगता है। तो जनरलिटीज़ फूड एंड ड्रिंक्स स्वीट डिज़ायर एंड जनरलिटीज़ फूड एंड ड्रिंक्स मीट डिज़ायर। तो इन रूब्रिक्स की बुनियाद पे पेशेंट की जो रेमेडी है वो किलकेरिया कार्ब सामने आई और इस पेशेंट को मैंने किलकेरिया कार्ब 1 mg और साथ में LM1OD जो है वो इस्तेमाल करवाई है
اور ابھی 2 سال جو ہیں تقریباً ہونے والے ہیں، اور اس پیشنٹ کو الحمدللہ کسی قسم کی کوئی الرجی جو ہے اس کا مسئلہ نہیں ہے۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو کلیکیریا کارپ کی یہ انڈرسٹینڈنگ اور پیشنٹ کی جنرلائزڈ آئیڈیلائزیشن جو ہے اس کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ کس طرح ہم کسی ایک کیس کو لیتے ہیں، یا کیس کی جو ریمیڈی ہے وہ نکالتے ہیں۔ تو اگر آپ کو بھی یا آپ کے کسی جاننے والے کو اس طرح کی الرجی کا مسئلہ ہے تو کسی اچھے ہومیوپیتھک معالج سے مشورہ کریں، انشاءاللہ آپ کی جو تکلیف ہے یہ مستقل طور پر ختم ہو جائے گی۔ السلام علیکم۔